फाइव फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट, क्या था फाइव फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट? प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग. दीज आर द फाइव फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट एंड दीज फाइव फंक्शंस हैव यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी? That no matter you go in any hospital, no matter you go to any educational institutions or any government body, management has to be done. And when management has to be done, it is done through these five functions. Directing. देखो, तुमको last class में हम एक सरस्वती पूजा का example देकर के समझाए थे कि five functions of management. Remember? So what is this five function of management? डायरेक्टिंग का मतलब होता है आपने प्लानिंग कर ली. ओके, यू हैव मेड योर प्लान्स. व्हाट इज प्लानिंग? डायरेक्टिंग समझने से पहले आप प्लानिंग बताइए इन द लास्ट क्लास. इफ यू कीप रिवाइजिंग एंड देन यू मूव फॉरवर्ड, इट विल बी इजी फॉर यू टू रिमेंबर. प्लानिंग मींस व्हाट टू डू इन फ्यूचर डिपेंडिंग अपॉन. कुछ करना हो उसके लिए प्लान करना है. कुछ गलत हो रहा है तो उसको सही करने के लिए प्लान नहीं करोगे? करोगे, राइट? व्हिच मींस दैट प्लानिंग इज डिफाइनिंग द फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन डिपेंडिंग अपॉन एनी ऑफ योर पास्ट परफॉर्मेंस और एनी फ्यूचर इंडिकेटर्स दैट यू वांट टू टेक अप. प्लान का मतलब क्या होता है? प्लान का मतलब होता है पुटिंग योर आइडियाज इनटू एक्शन. फाइल नंबर 125 स्टूडेंट्स ऑनलाइन बनाइएगा, पहले फाइल लिखवाइएगा. स्टूडेंट्स ऑनलाइन प्लीज म्यूट योरसेल्फ एंड अनम्यूट ओनली व्हेन यू वांट टू आस्क सम क्वेश्चंस. ओके ओके. सो planning is putting your ideas into action. When you have plans, when you want them to be executed, you take actions regarding how you have planned. Planning ke bare mein I already told you that there's a very famous saying about planning that if you fail to plan, you plan to fail. Right? Management mein kuch bhi aap bina planning ke nahi chal sakte. Aap aisa nahi kar sakte ki aap pehle chal diye aur uske baad soche ki aapko left jana tha ki right jana tha. You have to pre-think the things. Of course, there is something called contingency. जो आप approach of management पे पढ़ेंगे कि contingency भी नाम की कोई चीज होती है, यानी COVID, pandemic. ये था क्या पहले? किसी ने सोचा था, ये plan किया था इस COVID के पहले कि चीजें कैसे बदल जाएंगी, business का pattern कैसे change हो जाएगा, or for that matter, how would things be revised, right? There were a lot of upheavals after this COVID time. Beech mein pura permanently band ho gaya. Uske baad the organizations came to learn that agar hum renew nahi hue, agar humne new methods nahi nikala is COVID mein survive karne ke liye, kyunki accessibility to definitely kam ho gayi. So probably our business will not flourish the way we wanted to. So for these things you can never plan. Understood? Have you started your course on business environment? कोई कोर्स हुआ है business environment का या business organization का? No. Okay. Then side में I'll tell you something. Business environment ये से related नहीं है, ये आपको जानना चाहिए वो जानने के पहले, इसलिए I'm telling you. Okay. Business environment is of two different types. What is business environment? Business environment means the sum total of all the forces that affect business. Har kuch, everything that affects your business is counted in business environment. Now, this business environment can be of two types. If you consider this organization, this institution as a business organization, however, there is a difference between institution and organization still. If you consider this institution as business organization, if the admin staff is not performing well, the management can do something about that.
right? More supervision, sometimes strict rules, sometimes more stringent methods. So the management can still have a say, still call them and ask them, what is your grievance? Why are you not performing? What is your problem? And at max, what can this organization do? Replace them, right? They can be replaced with good people. But what about the COVID pandemic? Was it in control of this organization? What about the government guidelines? The government guidelines said that 50% students only should be there in offline mode. Wo to abhi relax hua na idhar. But initially it was 50% students in offline mode. And the rest 50% should come in online mode. The other thing, the government said, you cannot force students to come to class. Right? आज से चार पांच महीना पहले ऐसा ही था. वो तो जुलाई में स्टार्ट हुआ. 8 जुलाई को गवर्नमेंट ने ये रिलैक्सेशन दिया कि अब आप स्टूडेंट्स को बुला सकते हैं, वो भी 10th के ऊपर के स्टूडेंट्स को. Could college do anything in that? क्या यहाँ का मैनेजमेंट उसमें कुछ कर सकता है? नहीं कर सकता है. गवर्नमेंट का गाइडलाइन ही फॉलो करना ही है, वरना एक्शन हो जाएगा. अंडरस्टूड? दिस इज एग्जैक्टली बिजनेस इंपैक्ट. All those factors which affect the business from inside the organization are known as internal factors. And all those factors which affect the business from outside are known as external factors. प्लानिंग पढ़ाना है डिटेल्स में, इसलिए हम ये फैक्टर्स बता रहे हैं. इसको साइड में कॉपी बना करके आप लिख भी सकते हैं इफ यू वांट. Else you'll forget. External factors. Internal factors means, अब internal factors में दो चार organizations हैं which are good competitors of each other. Internal factors में सिर्फ bad factors थोड़ी ना आएंगे, good factors भी होंगे. For example, Big Basket comes for internship or for final placement. They would say that the students of CIMEJ are better than any other PGDM students in Patna. So ye sirf teacher ka caliber nahi hai ki aapko impart kar diya gaya education knowledge, kyunki 28 logon ko ek hi teacher padhata hai, 28 logon ko ek hi tarike ka infrastructure provide kiya jata hai, ek hi book provide ki jati hai, ek hi class mein, ek hi college mein aap pad rahe hain. Still the takeaway is different, right? You have your own personal capabilities which will make you different from other students. There is something in her which is making her different from her. Maybe she is a quick learner, right? Maybe she is a quick learner. Maybe she is more innovative. Maybe she has more problem solving skills. You're getting my point? Yes, ma'am. Similarly, the internal factors are factors like human resource. Human resource ke baare mein ye baat kahi jati hai ki no matter how much technology you use, no matter how much resources you pool in your organization, it is the human which will drive that machine. Human that will drive that technology. So the well-skilled and trained staff will have remarkable difference in your productivity. Understood? So in internal factors, you can have like human resources. Ab kisi organization ke paas bahut paisa hai, jaise Reliance. Reliance is a huge organization. It's a mature organization, so it's a huge organization. Bahut tarike ki hoti hai. Jo preliminary stage pe hoti hai, jo abhi just grow kar rahi hai. फिर जो रनिंग फेज में है, जिस जो अभी मार्केट पकड़ रही है, देन देयर आर मैच्योर ऑर्गेनाइजेशंस व्हिच आर मेकिंग प्रॉफिट्स, दे हैव फर्म फुट इन मार्केट. सो से फॉर एग्जांपल रिलायंस.
Reliance is a huge organization. It has huge amount of capital. कभी तो वो इधर उधर diversify करती रहती है. So this capital can be used to buy new technology. आप जो software देखते हैं, बहुत सारा तरीके का software, या फिर जैसे Tech Mahindra is using robotics in human resource work. So these robotics and all these are very costly, right? These are very very costly softwares. And जब वो इतना costly है और इतना उसमें technicalities हैं, do you think the layman can drive that technology? No. You need to have extremely skilled manpower to drive that technology, and you need to pay them accordingly. So, सब कुछ capital का खेल हो गया यहाँ. You can buy costly and more advanced technology if you have capital. You can hire the best people if you have capital. आप IIM के बंदे को लेंगे consultancy में, consultants में. आपके पास पैसा भी होना चाहिए कि उनको आप एक एक सेशन का एक एक लाख रुपए दीजिए. होगा ना? एक एक सेशन का, लाइक फॉर वन वन एंड हाफ आवर्स दे आर ऑफर्ड 1.5 lakh, लाइक दिस. सो ओनली अ बिग ऑर्गेनाइजेशन कैन हायर देम, पे देम इन सच सैलरी. सो दीज आर सम इंटरनल स्ट्रेंथ्स एंड सम इंटरनल वीकनेसेस जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर का फैक्टर है. ठीक है, उसके अलावा भी माइक्रो मैक्रो होता है. बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन पढ़ेंगे तो वहां डिटेलिंग पढ़ेंगे इसकी. नेक्स्ट यू हैव एक्सटर्नल फैक्टर्स. आई टोल्ड यू दैट एक्सटर्नल फैक्टर्स आर दोज फैक्टर्स विच आर बियॉन्ड द कंट्रोल ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन. यू कैन नॉट हैव एनी थिंग और एनी से. ऑल दैट यू कैन डू इज चेंज योर सेल्फ अकॉर्डिंगली. आप अपने आप को उसके अकॉर्डिंग ढाल लीजिए, उसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है. एक्सटर्नल फैक्टर्स में आता है, इसको हम लोग कैसे याद करते हैं? बीबीए स्टूडेंट्स, यू मस्ट बी नोइंग दिस. एक्सटर्नल फैक्टर, और बीबीए स्टूडेंट्स यू मस्ट हैव स्टडीड बिजनेस एनवायरनमेंट. Anyone from online class? Akriti? Pooja, I have not marked your attendance. Okay. What is special factor? Tell me. You are murmuring something in class. Do teen. Chalo bolo. P for politics. Political, okay. Mathematical, environmental, social, इधर से बताओ. P for technological, E for economical, and L for legal, okay. तुम स्टील के बिजनेस में हो, गवर्नमेंट ने और सब्सिडी बढ़ा दी, इम्पोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी, चलो तुम्हारा बिजनेस अफेक्ट होगा कि नहीं? तुम कुछ कर सकते हो उसमें? कुछ नहीं कर सकते. ये हो जाएगा तुम्हारा इकोनॉमिक. ठीक है, नॉट इकोनॉमिकल, दिस विल बी पॉलिटिकल फैक्टर्स, क्योंकि दिस इज द पॉलिसी चेंज हैज बीन गिवन बाय गवर्नमेंट. इकोनॉमिकल का मतलब होता है, इकोनॉमिक्स का मतलब होता है कि आप जहां ट्रेड कर रहे हैं वहां की गवर्नमेंट कितनी प्रो है. जैसे कांग्रेस और बीजेपी की गवर्नमेंट अलग अलग चीजों के लिए हेल्पफुल है. ये समझ में आता है आपको? जैसे बीजेपी कुछ चीजों को सपोर्ट करती है और कांग्रेस कुछ चीजों को सपोर्ट करती है या उसके एंटी होती है. तो जब आप किसी तरीके का ट्रेड करते हैं, वी आल्सो पॉलिटिकल फैक्टर्स वहां का बहुत इंपॉर्टेंस रखता है. फॉर एग्जांपल, आप पॉलिटिक्स, ये इकोनॉमिकल फैक्टर की बात करेंगे अगर, तो वहां का इकोनॉमिक्स, जैसे कि यहाँ के आरबीआई का क्या पॉलिसी है, फॉरेन एक्सचेंज का क्या रेगुलेशन है, टैक्स का क्या सिस्टम है. जब डीमोनेटाइजेशन हुआ, ठीक है, और जीएसटी आया, तो पूरी इकोनॉमी डिस्टर्ब हुई कि नहीं? पूरा बिजनेस डिस्टर्ब हुआ, गुड और बैड. फॉर सम बिजनेसमैन इट वाज अ वेलकम चेंज, फॉर सम इट वाज वेरी बैड. और उसमें आप कुछ कर सकते हैं? गवर्नमेंट ने नई पॉलिसी लाई, आपका बिजनेस कुछ नहीं कर सकता, आपको ओबे करना ही है. एक्सटर्नल फैक्टर समझ में आ रहा है, जो आपके ऑर्गेनाइजेशन के बाहर का फैक्टर्स है. पॉलिटिकल फैक्टर्स, द पॉलिटिक्स,
प्रो गवर्नमेंट. अब सऊदी अरेबिया वहां पर कोई जाके वाइन का बिजनेस करना चाहता है, कर सकेगा? क्यों? रूल्स एंड बिकॉज द पॉलिटिक्स विल नॉट फेवर यू, राइट? मोस्ट ऑफ देयर बिजनेस इज ऑल्सो गाइडेड बाय रिलीजियस लॉज. वो लोग रिलीजन को बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं, बहुत ज्यादा. अंडरस्टूड? अजान वगैरह होता है, देयर जस्ट शट डाउन थिंग्स इन ड्यू रिस्पेक्ट. प्लस इंटरनेशनल बिजनेस में तुम लोग पढ़ोगे कि द कल्चर ऑल्सो प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल, जो हम सोशियो कल्चर की बात करते हैं. अंडरस्टूड? नाउ शॉर्ट में बता देते हैं कि एक्सटर्नल एनवायरमेंट में दिस इज पॉलिटिकल, दिस इज एनवायरमेंटल. Environmental factors means there are also businesses that are guided by various environmental factors. For example, natural disaster, environment. First you talk about good things, then you talk about natural disaster. First, for example, Chardham Yatra. This is closed for 6 months. Why? Because the environment does not favor. Winter sports will take place only when there is snow. Right, when there is snow. So environment factor. The other environmental factors that are taken into account is ki aur bhi cheeze hain jo aapko business mein regulations jab aap padhenge business ka tab padhenge ki aapko sustainable development ki taraf kaam karna hai. You need to take the environment also into so much consideration. Aap unnecessary, aap bilkul indiscriminately natural resources ya for that matter other resources ko exploitation nahi kar sakte hain. Understood? Then you have socio-cultural factors. Again, the same thing, socio-cultural factors. For example, in India, we have people from various cultures. We live together in harmony. यहाँ तक कि कोई ad आता है तो आप समझ सकते हैं कि उस पर क्या बवाल होता है. For example, Tanishq का ad, for example, Kanyadhan का ad, जो भी recently आप लोगों ने witness किया होगा. ये क्यों होता है? तनिष्क तो बिजनेस कर रहा है, मान्यवर तो अपना लहंगा बेच रहा है, बट ये सिर्फ बिजनेस की बात नहीं है. अगर आप जस्ट सोसाइटी में ट्रेड कर रहे हैं, वहां के सेंटिमेंट्स को हर्ट करेंगे तो नुकसान उठाएंगे. तो बिजनेसमैन हैव टू टेक इनटू अ लॉट ऑफ कंसिडरेशन टू टेक केयर ऑफ द सोशियो कल्चरल फैक्टर. ओके, आई टेल यू one example, one very good example that see just recently that Kanyadan ad, the Hindus got agitated. Ki Kanyadan ka mazak udaya usne. Samajh mein aa rahi hai baat? Social culture. Mitra also changed. Mitra changed. There are so many examples. Tanishq. Okay. Mohammad Azharuddin, when he was the captain. Okay, and he was very famous at that time. He was peak of his career. So there was an American brand. If I remember correctly, it was American or some other. I think it was Reebok brand. They thought ki unka joota bahut bikega Indian markets mein agar Mohammad Azharuddin ka sign hum le lenge. Okay, and the moment it came in market, pura ka pura consignment wapas lauta. Mohammad Azharuddin had to come in public and beg sorry for that, for having done that advertisement. The company had to beg sorry to the for hurting public sentiments. People of a certain community, they said ki aap hamare bhagwan ka naam joota pe likhenge, because his name is also Mohammad Azharuddin, na? That is why. So ye jo mindless kaam organizations karti hain, jo samajhdar organization hoti hai, wo socio culture cheezon ko साथ में लेकर के चलती है. कि जब हम इतने सारे लोग, जैसे सोशियो कल्चर में एडवर्टीजमेंट भी आता है. फॉर एग्जाम्पल, हमारे यहाँ ज्वाइंट कल्चर है, ज्वाइंट फैमिली का कल्चर है. चाहे हम कितने भी न्यूक्लियर है, पर आज भी हमारे यहाँ पेरेंट्स का लिहाज या पेरेंट्स बहुत ज्यादा है. हमारे यहाँ हम पेरेंट्स के ऊपर नहीं बोलते हैं, ठीक है, राइट? वी हैव दिस कमोबेश, ये अभी भी है. सो देर आर फॉर द सेम कंपनी For the same company, the advertisements which are suitable in America are unsuitable for Indian TV. Okay? Because that hurts our culture. That's for, according to them, the censor board, that hurts our society and culture. So there are various examples according to that. So society and culture padna bahut interesting hai business mein. Details mein padna.
दिस इज टेक्नोलॉजिकल, टेक्नोलॉजी चेंज हो गई. जैसे मैनुअल वर्कर्स काम करते थे डिगिंग का काम, जेसीबी आई, टेक्नोलॉजी चेंज हो गई, फिर कौन मैनुअल वर्कर से काम कराएगा? 20 लोगों को खोदने के लिए लगा दोगे, उससे अच्छा है कि जेसीबी उससे ज्यादा लोगों का काम करेगा. अब टेक्नोलॉजी चेंज हो गई तो कोई ऑर्गेनाइजेशन कुछ कर सकती है इसका? यू डू नॉट हैव एन ऑप्शन बट टू एक्सेप्ट इट, राइट? बैंक्स में पहले मैनुअल काम होता था, कोर बैंकिंग आया, यू हैड टू लर्न कंप्यूटर. अब ऐसा कोई बैंक है जहां आप रसीद काट के जाएंगे, वहां से आएंगे यहाँ पटना और फिर वहां पर स्लिप भरेंगे? तो जो बैंक अपने आप को मॉडर्नाइज नहीं कर पाएगी या इम्प्लीमेंट नहीं करेगी टेक्नोलॉजिकल चेंज, उस बैंक का कस्टमर रहेगा? नहीं रहेगा. अभी भी टेक्नोलॉजी तो ऐसी हो गई है कि घर पे आकर के आपका काम करता है. लो, टेक्नोलॉजी इज बिकमिंग लाइक दिस एवरी डे, इट्स एडवांसिंग. For that matter, you can understand Zoom app. Zoom app was only for professionals. Before this pandemic, Zoom was only for use for professionals. Online training, e-learning, इन चीजों के लिए Zoom app या interview, video conferencing, इन चीजों के लिए Zoom app use किया जाता था. But after this COVID, nursery का बच्चा Zoom पे class कर रहा है. Imagine, nursery LKG का बच्चा Zoom पे class कर रहा है. जो schools नहीं कराएगा, क्या उसको फीस, उसकी फीस भरेंगे पेरेंट्स? नहीं भरेंगे. तो बिजनेस का क्या मतलब है कि आप हर मोमेंट अपने आप को चेंज से अडैप्ट कीजिए. अगर आप बाहर के एनवायरनमेंट की स्कैनिंग नहीं कर पाते हैं एंड यू कैन नॉट स्कैन योरसेल्फ एंड यू कैन नॉट अंडरस्टैंड दैट यू नीड टू चेंज अकॉर्डिंग टू बिजनेस, यू विल फेल टू सर्वाइव. और ऐसे बहुत सारे कंपनीज हैं जो बंद हो गई, जैसे HMT watches. It shut down because it could not modernize itself. Understood? Titan ने उसके बहुत सारे employees ले लिए थे. And that once सब जगह आप अपने parents से पूछेगा, HMT की घड़ी होगी कभी ऐसे रखे होंगे वो लोग यादगार के लिए. But it was a very big company once. Understood? Now जैसे Godrej. गोदरेज का नाम से हम लोग क्या जानते थे? अलमीरा का मतलब ही गोदरेज. दूसरे कंपनी का भी हो तो भी वो गोदरेज है, राइट? बट गोदरेज हैज डाइवर्सिफाइड इनटू सो मेनी ब्रांचेस, सो मेनी थिंग्स. लॉक्स में गोदरेज आ गया, फर्नीचर में गोदरेज आ गया, सैनिटाइजर आ गया, गोदरेज का हेड आई आ गया यानी FMCG में आ गया, गोदरेज का एसी आ गया, गोदरेज की वॉशिंग मशीन, एवरीथिंग. व्हाई डू दे डाइवर्सिफाई? इन ऑर्डर टू सर्वाइव. टाइम विल चेंज ऑलवेज. जैसे आईटीसी वाज ओनली इन्वॉल्व इन टोबैको सिगरेट, राइट? बट द वे गवर्नमेंट वाज कर्विंग टोबैको एंड स्मोकिंग इन डिफरेंट सिटीज, आईटीसी थॉट दैट इफ दे डू नॉट डाइवर्सिफाई, किसी दिन आ जाएगा कि बंद कीजिए और बंद करना पड़ेगा. नाउ यू गो टू अ मार्ट एंड पिक अप 20 थिंग्स रैंडम, 10-12 थिंग्स यू विल फाइंड फ्रॉम आईटीसी. किस चीज में उसने नहीं डाइवर्सिफाई किया? ये क्या था? एक प्रोटेक्टिव मेजर था अपने आप को बचाने के लिए. अंडरस्टूड? एक्सटर्नल एनवायरमेंट को उसने समझा और उसके अकॉर्डिंग काम किया. फाइन. नाउ यू कम टू लीगल का मतलब, जैसे लीगल का मतलब लॉ, समझ रहे हैं आप? फॉर एग्जाम्पल कोविड के पहले मजदूर लोग आराम से काम कर रहे थे. माइग्रेंट वर्कर्स के लिए अलग से नियम कानून है, ठीक है? कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स के लिए अलग से नियम कानून है. माइग्रेंट माने जो बिहार से गए महाराष्ट्र, ठीक है? कॉन्ट्रैक्ट पे जो वर्कर्स हैं यानी दोज हु आर नॉट परमानेंट, उनके लिए अलग से नियम कानून है. फैक्ट्रीज में जो वर्कर काम करते हैं उनके ऊपर लागू होता है द फैक्ट्रीज एक्ट 1948, ठीक है? माइंस में जो काम करते हैं उनके ऊपर लागू होता है द माइंस एक्ट 1952. बिहार में जितने शॉप्स एस्टेब्लिशमेंट्स खुले हैं, ये मानते नहीं है लोग, वो एक अलग बात है कि पुलिस भी थोड़ा
इन्वॉल्व होती है, यू नो द ड्रिल राइट. लेकिन बिहार शॉप्स एंड एस्टैब्लिशमेंट्स एक्ट है 1953, कि आप रेस्टोरेंट कितनी देर तक खुले रख सकते हैं, न्यूज़पेपर वाले कितने देर सुबह से रात तक काम करेंगे, नॉर्मल दुकान सुबह 8 से 8 ही खुली है, पर वो फॉलो नहीं होता है. बट वही होता है कि कोई केस हो गया तो तब तो फिर जो लिखा है बस उसी के बेसिस पे केस लड़ा जाता है. सो द माइंस एक्ट 19 माइंस में काम करने वाले वर्कर पे ये लगता है एक्ट 1952, उसी के हिसाब से उसको छुट्टी मिलती है, उसी के हिसाब से उसको सैलरी मिलता है, उसी के हिसाब से उसका वर्किंग आवर होता है, उसी के हिसाब से उसका ओवर टाइम होता है. वुमेन वर्कर्स के लिए अलग टाइम होता है, वुमेन सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है टाइमिंग उनका. कितने साल से कम के बच्चों को आप वर्क पे एम्प्लॉय नहीं कर सकते हैं. यू आर गेटिंग माय पॉइंट. तो ये सब लॉ है, लीगल. दीज आर लीगल लॉज. द फैक्ट्रीज एक्ट 1948, माइंस में जो काम करते हैं द माइंस एक्ट 1952. प्लांटेशन समझते हैं आप लोग क्या? नॉट दैट प्लांटेशन. प्लांटेशन मतलब किस चीज को समझाना? नो प्लांटेशन कभी मूवी में नहीं देखे हो, दार्जिलिंग वगैरह का प्लांटेशन जो बगान होता है, चाय पत्ती का बगान, उसका कंस्ट्रक्शन कैसे, उसे ढलाव की तरह होता है. यस, रबड़ का भी प्लांटेशन होता है, कॉफी का होता है, चाय का होता है, राइट. प्लांटेशन में जो लोग, जो वर्कर्स काम करते हैं उनके ऊपर लागू होता है द प्लांटेशन एक्ट 1951. अब सरकार जैसे यूपी में चेंज कर दिया गया कोविड के बाद, ठीक है, क्योंकि उनको लगा कि अगर वर्कर्स को हम ओवर टाइम थोड़ा सा काम नहीं कराएंगे तो हमारी जो इकोनॉमी ठप पड़ गई इतने दिनों तक, उसको रिकवर 1951 उसको रिकवर करना मुश्किल हो जाएगा. तो उन्होंने जो अमेंडमेंट किया, ठीक है, अमेंडमेंट कर दिया लॉ के तहत, वो फिर लॉ बन गया, उसको कहते हैं लीगल चेंजेस. अब सरकार ने चेंज कर दिया, ऑर्गेनाइजेशन कुछ नहीं कर सकती है. अंडरस्टूड? आपको कैसे फेवर लेना है उसका, कैसे नहीं लेना है, ये दिस डिपेंड्स अपॉन यू कि हाउ वेल यू कैन मैनेज दैट. ये समझ में आया बिजनेस एनवायरनमेंट? इंटरनल एक्सटर्नल समझ में आया? So, we'll, from today we'll start and we'll discuss the 5 functions of management in detail. First, planning. See, since half the class is gone, in this class I'll not give you any notes. Aap lecture sun lijiye and in the next class you'll write. So, it's always better to look at your copy when you already know what's there in the copy. प्लानिंग का मतलब, अभी तक हम आपको शॉर्ट पे समझा रहे थे कि इट्स फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन बेस्ड ऑन एनीथिंग पास्ट एक्सपीरियंस दैट यू हैड, एनी प्रेजेंट थिंग दैट यू वांट टू यू नो चेंज अबाउट, और एनी फ्यूचर एंडेवर दैट यू वांट टू टेक. बट प्लानिंग सिर्फ इतना ही नहीं होता है. एनवायरमेंट क्यों पढ़ाए हम आपको? प्लानिंग करने वाले जो लोग होते हैं, जनरली ऑर्गेनाइजेशन में जब प्लानिंग करने वाला डिपार्टमेंट होता है वो टॉप मैनेजमेंट होता है, ठीक है. नीचे भी होता है, जैसे ग्राउंड स्टाफ है, स्ट्रैटेजिक प्लानिंग, सबसे ऊपर जो प्लानिंग होती है उसको कहते हैं हम स्ट्रैटेजिक प्लानिंग. इसके नीचे जो प्लानिंग होती है मिडिल लेवल मैनेजमेंट में, दैट इज नोन एज टैक्टिकल प्लानिंग. उसके नीचे जो प्लानिंग होती है दैट इज नोन एज ऑपरेशनल प्लानिंग. फॉर एग्जाम्पल मैकडी, टेक द एग्जाम्पल ऑफ मैकडी. You must have gone sometimes at least to have a burger. Top jo management uske baithe hain, wo ye determine karenge ki we are launching all new product. Understood? We will, what happened? Feeling sleepy in the class? Go wash your eyes. Go if you want. Top management, this will determine, we will have all new products. We will have a different range of products. ये नीचे के लोग नहीं decide कर सकते.
क्योंकि उन्होंने रातों रात ये नहीं सोच लिया कि हम न्यू प्रोडक्ट लाएंगे, उन्होंने उसके लिए बहुत स्कैनिंग की एनवायरनमेंट की, और उसमें सबसे ज्यादा आता है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट कि भाई डोमिनोज हैज ब्रॉट इन न्यू रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स ड्यूरिंग क्रिकेट मैच. आप देखते हैं इन लोगों की एडवर्टाइजिंग स्ट्रेटेजी कितनी डिफरेंट होती है जब मैच आता है, और एडवर्टाइजमेंट से क्या होता है, रीइंफोर्स होता जाता है. आप 20 बार वही एड देखेंगे एक ओवर ऑन एन एवरेज 5 मिनट का. अब हर 5 मिनट के बाद आप डोमिनोज का एड देख रहे हैं, कितना फेयर चांस है कि आप एक बार तो ऑर्डर कर ही देंगे. Understood? It works on your psychology. So the sale and all things are strategically planned. आपके फोन पे मैसेज आना, आपके फेसबुक पे मैसेज आना, ये सब ऐसे ही नहीं होता है. एक टीम पीछे काम कर रही होती है आपके साइकोलॉजी को ट्रिगर करने के लिए. Understood? So this MACD will think that they are my competitors are doing really good. Why? Because they are launching all new product. We should take some step. हम कुछ न्यू नहीं देंगे तो लोग बोर हो जाएंगे, न्यू टेस्ट करने दूसरे कॉम्पिटिटर्स के पास चले जाएंगे. Getting my point? So they have scanned the environment. जो external factor की हमने बात की, they have scanned that environment. कहने का मतलब जो टॉप मैनेजमेंट स्ट्रैटेजी बनाती है, this strategy is not built overnight. Okay? There is a team which is working towards scanning the environment, outer environment. जैसे ये college अपने improvement के लिए तो काम कर ही रहा है कि हम अंदर से कैसे improve कर सकते हैं. ये उसके लिए भी काम कर रहा है कि बाकी colleges क्या कर रहे हैं. Understood? ऐसे business चलता है कि अगर बगल वाला तुम्हारे free पे free दिया जा रहा है तो तुम्हारे पास कौन आएगा, right? You see all these Diwali dhamaka and all these things during Diwali, Big Bazaar, Big Billion Day. These things are strategically planned. Okay? Kyunki volume itna bad jata hai, unko cost to kam hi lagta hai. But the volume is so huge that they go into so much of profit. Ma'am, I have a question. I'm during Big Billion Day. Flipkart and Amazon both launch their sale on same day and in on same day. Why it happens and many other sites also. Because there are many factors to it. Specifically, अगर दूसरे day में होगा, India की देखो, तुमको दूसरे angle से समझाते हैं. India में कोई viral हो जाता है video. India की आबादी इतनी है, एक-एक बार भी कोई देखेगा, तो video तो दुनिया में viral हो ही जाएगा. No, this is not joke. Sister, and अगर तुम किसी ऐसे जैसे फ्लिपकार्ट अगर एक दिन बाद निकाला तो उतने दिन में मिंत्रा का बहुत सेल हो जाएगा. बहुत मिंत्रा की बुकिंग होती है ना दो तीन दिनों पहले से. यू कैन बुक इट विद 1 रुपी. Why? उसको इतना फायदा होता है. किशोर बियानी की बुक पढ़ना कभी when Big Bazaar launched its Big Billion Day. Even Kishore Biyani, who owns Big Bazaar, he said that we were not expecting this much of sale. अगले दिन उन्होंने बोला कि 9 बजे Big Bazaar के बाहर बहुत बड़ी लाइन लगी थी, which was so unexpected, and it was so difficult to manage that crowd. फिर he said कि the first time we were not prepared for this much of crowd. See, the owner was not prepared. और इंडियन पब्लिक को इंडियन मेंटेलिटी से ट्रिगर किया जाता है. जैसे कि आप देखे होंगे कि अगर आप 5 किलो का सर्फ लेंगे तो बाल्टी फ्री, ठीक है. सो वी आर सो अट्रैक्टेड टू दिस फ्री थिंग, इट वर्क्स ऑन योर साइकोलॉजी दैट वे. अंडरस्टूड? एंड स्पेशली व्हेन दे वांट यू टू गेट हैबिचुएटेड ऑफ समथिंग. आपको कुछ मार्केट में आया है और उसको, ये सब एडवर्टाइजमेंट में पढ़ोगे तुम पूरा डिटेल्स में, ठीक है. अगर वो चाहते हैं कि कोई सॉस तुम टेस्ट करो और तुम उसकी आदी हो जाओ. नॉर्मली इफ वी बाय किसान, विल स्टिल बाय किसान, विल कीप ऑन बाइंग किसान अंटिल कि वो तुमको कोई फ्री में दे. अब फ्री की चीज तो कंज्यूम हो ही जाती है, राइट? यू विल ट्राई इट व्हेन यू गेट इट फॉर फ्री, यू विल लाइक द टेस्ट, एंड देन द नेक्स्ट टाइम यू विल गो एंड ऑर्डर दैट थिंग.
ये सबका एक टर्म है. एडवर्टाइजिंग अपने आप में पूरा का पूरा सब्जेक्ट है. अंडरस्टूड? This is how it works. So the stock management will lay down the number of products that it wants to launch. ठीक है? इसने तो ये बोल दिया कि हम ये लॉन्च कर रहे हैं. अब मिडिल लेवल मैनेजमेंट को मैनेज करने के लिए बोला, अब रिसोर्स मैनेज करो, मैन पावर मैनेज करो कि कहां से वो चीजें हम हायर करें. रॉ मटेरियल, सी दीज यू नो दीज डोमिनोज एंड दीज मैकडी, दे आर फेमस फॉर स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ प्रोडक्ट. आप कभी भी ऑर्डर करें सेम टेस्ट हो. ये हमारे घर के जैसा नहीं कि आज नमक कम हो गया आज ज्यादा हो गया. अंडरस्टूड? दे आर, क्योंकि दे आर मेड विद मशीन्स, तो स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ टेस्ट है. वो चीज आपको चीज वेइंग मशीन पे मेजर करके देते हैं कि उतना ग्राम चीज होना चाहिए इस पिज्जा में. सो वेयर इज द डिफरेंस? दैट इज व्हाई यू नीड टू मैनेज द रिसोर्सेज. मान लो कोई प्रोडक्ट है जिसमें कि कोई और चीज वो क्लेम कर रहा है कंपनी कि वो तुमको वैसी चीज देगा. इट्स नॉट मोजरेला चीज, इट्स नॉट दिस चीज दैट चीज, दिस इज समथिंग फ्रॉम, दिस इज समथिंग कंप्लीटली न्यू, यू शुड कम एंड ट्राई इट. You need to buy that. You need to talk to the suppliers. You need to talk about the procurement of raw material. Kuch bhi aise hi nahi hota hai. You need to work on the cost cutting. Kitna cost padega humko? Understood? Nothing comes for free. Not even the tissue paper that you get there. Aapko ye lagta hai, par wo aapki cost mein joda rehta hai. Kyunki usko tissue paper dene wali company ko bhi payment karna hota hai. Understood? So this will do. Now comes the bottom line managers. जो line, जो नीचे line managers होते हैं, ये भी planning करते हैं. इनकी planning कहलाती है operational planning. मतलब ये लोग ये decide करेंगे कि आज कौन सा बंदा किस जगह पे allocate होगा. Understood? समझ में आ रही है बात? Yes. आज जो लोग ground पे काम कर रहे हैं, आज मुकेश को इस जगह पे रखा जाएगा, आज इसको इस जगह पे रखा जाएगा. आप कभी अगर मॉल पहले पहुंच जाएंगे ना, कभी मॉल पहले क्यों पहुंचते हैं लोग? जब कहीं जाना होता है और टाइम नहीं होता है, टाइम काटने के लिए मॉल जाते हैं. सुबह सुबह 10 बजे के लगभग आप जाएंगे, जब मॉल जस्ट खुला होगा और प्रिपरेशन चली रही होगी उस वक्त, देन यू सी हाउ सुपरवाइजर्स ट्रीट देयर स्टाफ. लाइन करके रखेगा और शुरू हो जाएगा फिर, ये तुम्हारी इस मंथ की छुट्टी थी, ये काम तुम सही से नहीं करते हो, ये आज तुमको करना है, कल तुमको उधर का खाली है उसको समेटना था, नहीं किए तुमने. दिस इज ग्राउंड पे जो प्लानिंग होती है, जिसको कहते हैं हम ऑपरेशनल प्लानिंग. डे टू डे ऑपरेशन में जो प्लानिंग आपकी जरूरत है, दैट इज नोन एज ऑपरेशनल प्लानिंग. कॉम्पेंसेशन दैट डे, उसमें एक पॉइंट होगा रिवॉर्ड्स एंड रिकग्निशन था. That is known as recognition. Recognition जो तुम कह रहे हो कि employee of the month वो motivate करने के लिए होता है. That is mostly a motivation factor. Because at the end of the day we are all human beings. Okay, we all like when somebody praises us. We all feel a little not happy when somebody criticizes us. So यही human psychology को ध्यान में रखते हुए उस चीज को design किया जाता है. समझ में आई बात? We'll keep the class till here. Planning समझ में आई? थोड़ा सा environment भी समझ में आया? Next class में I'll give you with the writing.